also remind us of what Mr. Bachchan have done in Rishabh. Please throw some light on the character. Yeah. Silence. Yeah, this it's a journey of a man who has faced a lot of problems in his internal life. And he sees that the world is not in peace, the world is not good. His own family cheated him. So everyone he finds in life. So he wants to hide himself and live a very lonely life. He doesn't tell anyone where he is staying and where he is going to be spending the rest of his life. That is where the rest of his life he is spending, in a slum area, a slum place where nobody recognizes him, and how he falls in love with a young girl who gives him happiness which he never got in life. क्या आपको लगता है comparison होगा निशब की? मैं हो सकता है, might be repeating myself. क्या आपको लगता है निशब से भी comparison होगा? नहीं, मेरे ख्याल से तो नहीं होगा, क्योंकि इसमें बहुत play किया है कि आदमी की personal problems life में क्या होती है, गरीबी क्या होती है, और एक लड़की की journey भी है जो पढ़ना चाहती है, आगे बढ़ना चाहती है, उसको क्या-क्या problems face करने पड़ते हैं. Or it is a film where people are going to get very emotional, very sensitive. It's a different love story film. Aisa mere sa, aur ye aadmi apni duniya mein rehta hai, sher o shayari karta hai, likhta hai, writer hai, aur wo ladki se aadhi se bhi kam age ki hai, aur jab apni ichha samne rakhta hai to kya hota hai. So it's a film of emotions and relations. Okay, what are the most challenging part while working on this? Do you face some awkward moment while shooting it? Yeah, see, the awkward moments were there when this girl and they come very close to each other, and there was some physical matlab ki physical ka matlab they hold each other. And when I was playing an old man, I started feeling like an old man. And I thought I was holding a very young girl. So awkward thoda sa laga tha, halanki sari zindagi humne to sari duniya jante hai main kitna acha aadmi hai. To aapko Poonam ne comfortable, aapko Poonam ne comfortable kiya ki sir? Fantastic, very good. She agar wo comfortable nahi karti to main shayad kar hi nahi pata jo kiya tha. Shakti, sir, Poonam, agar aayi to sona pe suhaga. Shakti, sir, abhi aa rahi hai camera. Shakti, is tarah ke jab kirdaar aapke paas aa rahe hain aur aap film mein kaam kar rahe hain, to sign karne se pehle man mein kis tarah ki sthiti hoti? Halanki aap actor hain, aap kahaniyon mein kaam karte hain, lekin ab bitiya bhi hai, ghar mein bacche bhi hain, sab kya dimag mein ye sab aata hai? Nahi, ye bilkul neat clean picture hai. Aapko aisa ehsaas nahi hoga ki iske andar kuch वल्गैरिटी है, कुछ नहीं है. ऑन द कॉन्ट्ररी, आपको इस आदमी पर रहम आएगा, तरस आएगा कि इट्स अ फिल्म. यू नो ये कोई ऐसी फिल्म नहीं है जहाँ पर आप बोलेंगे कि टू मच ऑफ सेक्स इन द फिल्म. इट्स अ फिल्म ऑफ रिलेशन, हाउ अ ओल्ड मैन फॉल्स इन लव विद अ यंग गर्ल एंड द जर्नी स्टार्ट्स एंड हाउ ही फेसेस सोशल सोसाइटी. Which is good for this girl. कोई ऐसे सीन थे जिनको करने से आपने लगा यार ये नहीं कर रही है, ये ज़्यादा हो रहा है? ऐसा कुछ नहीं. Okay, to the director, to the director, you know, casting plays a very important part. क्या शक्ति जी हमेशा से ज़हन में थे और पूनम हमेशा ज़हन में थे? शक्ति जी को doesn't need any introduction. अनगिनत फिल्में, अनगिनत किरदार. देखिए, शक्ति जी जो हैं, मैं तो इनको विषम पितामह मानता हूँ. इतनी बड़ी बात मैं बोल रहा हूँ. और इन्होंने इस फिल्म के लिए 6 महीने तक इतनी वो की, दाढ़ी नहीं, बाल सब कुछ ओरिजिनल, इतनी मेहनत की है शक्ति जी ने. और इतने अच्छे इंसान है, मैं ये कहूँगा कि इनके साथ काम करके मैं अपने आप को धन्य समझता हूँ. बहुत ही अच्छे इंसान है और बहुत ही अच्छा काम किया है शक्ति जी. ओके शक्ति जी, और टाइटल तो फिल्म जर्नी ऑफ कर्मा,
मैं पहली फिल्म जो कर्मा सुभाष गई ने बनाई थी उसमें भी था, कर्मा इसमें भी हूँ, और जर्नी बहुत अच्छी रही है, बच्चों की जर्नी अच्छी चल रही है। आई थिंक गॉड हैज बीन वेरी काइंड, माई डॉटर माई सन बहुत ब्लेसिंग का वॉल्यूम है, ये अच्छा है। और आज टाइम थोड़ा बदल गया है, यू कैन सी मिस्टर बच्चन प्लेइंग 102 साल के सन, ऐसा पहले कभी जिंदगी में नहीं हुआ। डेफिनेटली देयर इज अ लॉट ऑफ चेंज इन द मेकिंग ऑफ। ओके, हैव यू सीन द टीजर ऑफ बायोपिक ऑफ दैट? And what's your, you have worked with Sanju in his Rocky and there's no serious answer. I feel extraordinary. और मेरे हिसाब से इट्स वन ऑफ द फाइनेस्ट टीजर्स आई सॉ, एंड रणबीर इज क्रेजिली क्लोज, सो क्लोज टू संजू इन एवरी पार्ट वी सॉ इन द टीजर, बिकॉज संजू की पहली फिल्म रॉकी से लेके अब तक हमारा साथ था। मेरा नाम सुनील कपूर है, शक्ति नाम मुझे सुनील दत्त साहब ने दिया, तो आई एम वेरी क्लोज टू द फैमिली एंड आई फील अमेजिंग अमेजिंग टीजर संजू का। देखिए, चैलेंज तो एक्टर लोग आज की डेट में लेते ही हैं, फ्रॉम मिस्टर बच्चन से लेके रणबीर से लेके हर एक्टर डिफरेंट। मिल्खा सिंह आई थी, उसमें फरहान अख्तर ने काम किया, तो आज के एक्टर बहुत मेहनत कर रहे हैं। और मेरी बेटी साइना कर रही है जो अभी टॉप नंबर वन पोजीशन में है, तो वो तो साइना के साथ पर्सनल ट्रेनिंग भी की उसने हैदराबाद जाके, अभी ट्रेनिंग फिर से शुरू हो जाएगी उसकी रेगुलर, क्योंकि अभी मेरे ख्याल से वो जाएंगी दुबई आबू धाबी, वो प्रभास के साथ फिल्म कर रहे हैं साहू, और तो फिर वो है बिजली मीटर बंद, बिजली चालू क्या है, पत्ती गुल मीटर चालू। शक्ति जी, हाउ प्राउड यू फील, यू नो योर डॉटर सो डेडिकेटेड इन टर्म्स ऑफ डूइंग वर्क, यू नो फॉर एग्जांपल अगर वो कर रही हैं उस पे इतना डेडिकेशन, हाउ प्राउड यू फील बीइंग अ फादर? वेरी नाइस, बिकॉज जब मैंने टॉयलेट देखी थी मुझे लगा था कि इस डायरेक्टर के साथ अगर मुझे भी काम मिले तो मैं करूँगा। लकीली मेरी बेटी को मिला है बत्ती गुल मीटर चालू, पिक्चर है ऑलमोस्ट 70% 80% रेडी। वो अलग अलग पिक्चरें कर रही हैं, साइना कर रही है, फिर एक राजकुमार के साथ कर रही है त्री, फिर बत्ती है, फिर साहू है, सो लगे सब लगे। आपका पिटिया के साथ में करेंगे, कभी सोचती नहीं कि साथ में काम करेंगे? कोई रोल लेके आएगा तो डेफिनेटली करेंगे। अरे आजकल ये बच्चे टिप्स देते हैं आप। हाँ पापा भी नेचुरल, पापा आप बहुत हो गया, दाढ़ी को कलर करते हैं, बालों को कलर करते हैं, हरे पीले बाल कर लेते हो, बी योर सेल्फ नेचुरल। हाँ नहीं, इस फिल्म के बारे में उन्होंने एक ही चीज़ बोली थी कि द स्टोरी लाइन इज अ वेरी डिफिकल्ट लाइन एंड बट पापा यू कैन गो थ्रू दिस वेरी नाइसली बिकॉज यू फेस्ड ऑल द इमोशंस इन लाइफ। ये बहुत सेंसिटिव पिक्चर है कर्मा। सत्य जी, एज एन फादर आपसे जानना चाहूँगा, हर पिता एक इच्छा होती है कि बेटी की जो है शादी अच्छे से हो, तो आप चाहेंगे कि श्रद्धा की शादी अब इस साल नेक्स्ट ईयर, या आप कुछ बताइए, आप कब सोचते हैं कि ये एक डेट परफेक्ट होनी चाहिए आपके अनुसार? देखिए, हर पिता चाहता है कि उसकी औलाद अच्छे परिवार में जाए, अच्छे घर में जाए, उससे आगे बढ़े, लेकिन आपको थोड़ा सा अधिकार बच्चों को भी देना चाहिए, उनकी क्या पसंद है, उनको कौन अच्छा लगता है। वो ज़माना चला गया जब आप बोलते थे कि ये लड़का मैंने पसंद किया है इससे तेरे को शादी करनी पड़ेगी, नहीं, आज बच्चों से पूछना पड़ता है कोई है तो बता दो। अभी तो उस काम में बहुत मसरूफ़ है, मेरे हिसाब से जब वो बोलेगी, क्योंकि शक्ति जी आप और हम सभी जानते हैं कि ज़माना जो है चेंज हो चुका है, आप लव मैरिज या अरेंज में बिलीव करते हैं आप प्रेजेंट टाइम? सर मैं
खासतौर से बिटिया को लेके, पिता होने के नाते, बेटी को लेकर, क्योंकि आप एक पिता हैं। नहीं नहीं नहीं, मैं तो अपनी बच्ची को हमेशा उससे पूछे बिना उसी की ज़िंदगी है। अगर वो कल को बोलेगी कि मुझे इससे शादी करनी है तो मैं मना नहीं करूँगा।